दोस्तों, चंद्रा क्लासेस में आप लोग का फिर से एक बार स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में लेकर आए हैं काली खांसी या कुकुर खांसी। तो सबसे पहले बात कर लें तो यह भी होता है गलित रोग होता है, मानव में उत्पन्न होने वाला यह आपका रोग होता है काली खांसी। तो अगर रोग की बात कर लें तो मानव में दो प्रकार के रोग उत्पन्न होते हैं, ठीक ना। मानव में दो प्रकार के रोग उत्पन्न होते हैं। अगर प्रकार की बात कर लें तो एक होता है आपका जन्म जात रोग और एक होता है आपका उपार्जित रोग। एक होता है आपका जन्मजात रोग और एक होता है आपका उपार्जित रोग। जन्मजात रोग की बात कर लें तो जो जन्म से प्राप्त होने वाला जो रोग होता है, जन्म से जो प्राप्त होने वाला जो रोग होता है उसे हम तो कहते हैं जन्मजात रोग। जैसे अगर बात कर लें तो किसी जीन में किसी प्रकार का उत्परिवर्तन होता है जिसके कारण यह रोग उत्पन्न होता है, तथा गुणसूत्रों में किसी प्रकार का परिवर्तन होता है जिसके कारण यह जन्मजात रोग उत्पन्न होता है, जिसे हम कहते हैं आपका जन्मजात रोग। अगर हम बात कर लें उपार्जित रोग की, तो बात करें अगर उपार्जित रोग की, तो यह जन्म के बाद प्राप्त होने वाला रोग होता है उपार्जित रोग। वह कारकों के द्वारा यह उत्पन्न होता है। मतलब जो उपार्जित रोग होता है यह वह कारकों के द्वारा उत्पन्न होता है, जिसे हम कह सकते हैं विषाणु, जीवाणु, शैवाल, कवक आदि वह कारकों से यह रोग उत्पन्न होता है आपका उपार्जित रोग। अगर उपार्जित रोग की बात करें तो उपार्जित रोग के अंतर्गत भी यह आपका काली खांसी आती है। उपार्जित रोग के ही अंतर्गत यह काली खांसी आती है, क्योंकि यह जो काली खांसी है यह जीवाणु जनित रोग है। किस प्रकार का रोग है? तो जीवाणु जनित रोग होता है। मतलब कि एक प्रकार का जो जीवाणु है जो इस रोग को क्या करता है, उत्पन्न करता है। उस जीवाणु का नाम होता है बोर्डिटेला नामक जो जीवाणु होता है काली खांसी नामक रोग को उत्पन्न करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। अब करती क्या है यह बोर्डिटेला जो जीवाणु जो होता है, करता क्या है कि जब यह जो श्वसन मार्ग को पूरी तरह से प्रभावित करने का कार्य करता है। जो छोटे बच्चे होते हैं, ठीक ना, जो छोटे बच्चे होते हैं जिनकी उम्र, बच्चों की उम्र जो होती है 5 वर्ष, बच्चों की जो उम्र होती है 5 वर्ष, उस उम्र के जो बच्चे होते हैं 5 वर्ष की उम्र के जो बच्चे होते हैं लगभग उनको बहुत तीव्र गति से यह बोर्डिटेला नामक जो जीवाणु प्रभावित करता है और प्रभावित करके काली खांसी, कौन सा रोग? तो काली खांसी या कुकुर खांसी उत्पन्न करता है, ठीक ना। किस उम्र के बच्चे को? तो लगभग 5 वर्ष तक के जो बच्चे होते हैं उनको यह रोग उत्पन्न करता है आपका बोर्डिटेला नामक जीवाणु। और बोर्डिटेला जो जीवाणु होता है वह शरीर में किस माध्यम से प्रवेश करता है? तो वायु के माध्यम से शरीर के अंदर हमारे प्रवेश करता है। मतलब जो वायुमंडल में जीवाणु होते हैं पूरी तरह से घूमते हुए प्रतीत होते हैं या घूमते रहते हैं वायु में, ठीक ना। जैसे जीवाणु, विषाणु जो होते हैं वायु में सूक्ष्म कणों के रूप में घूमते रहते हैं, उस तरह से आपका बोर्डिटेला नामक जो जीवाणु होता है यह भी वायु में घुलनशील होता है। जैसे हम सांस लेते हैं तो हमारे शरीर के अंदर प्रवेश कर अपना विकास उत्पन्न कर देता है। और विकास उत्पन्न करने के बाद ये काली खांसी नामक रोग भी क्या करता है, उत्पन्न करता है। और ये अगर बात करें जो श्वसन अंग को पूरी तरह से प्रभावित करने का कार्य करता है छोटे बच्चों में, अगर श्वसन अंग की बात कर लें तो उसके साथ आपका ग्रसनी भी क्या होगा, प्रभावित होता है, ठीक ना। ग्रसनी जो होता है, श्वसन अंग के साथ जो ग्रसनी होता है, ये ग्रसनी भी क्या होता है, प्रभावित होता है। होता क्या चीज है कि ये ग्रसनी को पूरी तरह से शुष्क बना देता है। ये ग्रसनी को क्या करता है कि पूरी तरह से शुष्क बनाने का कार्य करता है। मतलब कि जब बच्चा खांसता है तो खांसते खांसते उसका जो गला होता है पूरी तरह से शुष्क अवस्था में हो जाता है, लेकिन वह लगातार खांसी देर तक उत्पन्न होती रहती है। अगर बात कर लें तो ये लगातार
लगातार बच्चा खांसता रहता है, लगातार बच्चा खांसता रहता है। और कब तक ये खांसता रहेगा? जब तक उसके शरीर से थोड़े मात्रा में बलगम बाहर न निकल जाए। मतलब कि बलगम जब उसके शरीर से बाहर निकल जाता है, बलगम जब उसके शरीर से बाहर निकल जाता है तो कुछ समय के लिए उसके शरीर को राहत पहुंचती है काली खांसी से, बलगम निकलने के बाद। और ये जो होता है, काली जो खांसी होती है, काली खांसी जो होती है, ये बहुत कष्टदायक होती है, बहुत कष्टदायक होती है। मतलब बहुत कष्टदायक की अगर बात कर लें तो इसमें क्या होता है कि जब छोटे बच्चे जब खांसना प्रारंभ करते हैं तो 1 से 2 मिनट तक लगातार खांसते रहते हैं, और खांसते खांसते अपने शरीर से मल और मूत्र का भी क्या कर देते हैं, ये लोग त्याग कर देते हैं ना। काली खांसी में छोटे बच्चे जो होते हैं मल और मूत्र का, ठीक, कष्टदायक मतलब मल और मूत्र का क्या करते हैं, त्याग कर देते हैं। मल और मूत्र का छोटे बच्चे क्या कर देते हैं, त्याग कर देते हैं। और इसको राहत कब पहुंचती है? जब उसके शरीर से, छोटे बच्चे के शरीर से खांसते खांसते जब बलगम बाहर की तरफ निकल जाता है तो उन बच्चों को थोड़ा सा राहत एहसास होता है। अगर इसके रोकथाम एवं उपचार की बात करें कि अगर इस रोग से हम कैसे निदान पा सकते हैं, तो रोकथाम एवं उपचार की बात कर लें। रोकथाम एवं उपचार की बात कर लें तो इसमें जो होता है, बच्चे को स्वच्छ स्थान पर रखना चाहिए। पहली बात है कि बच्चे को किस स्थान पर रखना चाहिए, स्वच्छ स्थान पे। और जब बच्चा खांसना प्रारंभ करता है, जब बच्चा खांसना प्रारंभ करता है, खांसना प्रारंभ करता है तो उसके मुख पर रुमाल का प्रयोग करना चाहिए। किसका प्रयोग करना चाहिए? मुख पर रुमाल का प्रयोग करना चाहिए। और इस बच्चे को भीड़ भाड़ वाले स्थान पर, कहां पर? बच्चे को भीड़ भाड़ वाले स्थान पर, भीड़ भाड़ वाले स्थान पर नहीं रखना चाहिए, ठीक ना। भीड़ भाड़ वाले स्थान पर बच्चे को नहीं रखना चाहिए। और इसके बाद बच्चे को समय से डीपीटी का टीका लगाना चाहिए, ठीक ना। मतलब कि रोकथाम अगर एवं उपचार की अगर बात कर लें तो इसमें क्या हुआ कि जो बच्चा जब खांसना प्रारंभ करता है तो उसके मुख के ऊपर रुमाल का प्रयोग करना चाहिए। और इसके बाद उस बच्चे को भीड़ भाड़ वाले स्थान पर नहीं रखना चाहिए, भीड़ भाड़ वाले स्थान पर नहीं रखना चाहिए, ठीक। और समय से बच्चे को डीपीटी का टीका लगवाना चाहिए, जिससे ये बच्चे को इस रोग से निदान उत्पन्न होगा। मतलब डीपीटी के से बच्चे इस रोग से मुक्त होगा। तथा इनके इस रोग से बचने के लिए घरेलू उपचार का भी प्रयोग हम कर सकते हैं। जैसे शहद है, शहद में अगर आदि के रस को निचोड़कर और उसे मिलाकर लंबे समय तक अगर ग्रहण करते हैं तो एक काली खांसी से आप निदान पा सकते हैं। ऐसे कुछ घरेलू उपचार है, इसका उपयोग से हम लोग इस रोग से क्या कर सकते हैं, निदान प्राप्त कर सकते हैं, ठीक। तो ये आपका रहा काली खांसी के बारे में। ऐसे हम छोटे छोटे वीडियो आगे भी लेकर आएंगे, ठीक ना, रोगों के बारे में, जो कि आप स्वास्थ्य के लिए विशेष रूप से यह उपयोगी भी होगा। तो अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।